एंड वेलकम टू द चैनल एवरीवन। दोस्तों, गेम के तो हम सभी शौकीन हैं और गेम खेलना हम सभी को बहुत पसंद है। लेकिन दोस्तों, गेम खेलने का मजा तभी आता है जब हमारे पास एक बहुत ही अच्छा गेमिंग सेटअप हो, जैसे कि गेमिंग कीबोर्ड, गेमिंग माउस या गेमिंग मॉनिटर। तो ऐसे में दोस्तों, मैं आज आपके लिए एक ऐसा वीडियो लाया हूं जिसमें मैं एक गेमिंग कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग करूंगा और उसको रिव्यू करूंगा। तो चलिए देखते हैं कैसा है ये गेमिंग कीबोर्ड और कितना खास है ये रहा नाइट हॉक गेमिंग कीबोर्ड का बॉक्स। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, यहाँ पे एक हॉक का डिजाइन दिया गया है जो कि काफी कूल लग रहा है और ये शाइनी भी है। और यहाँ पे इसकी ब्रांडिंग दी गई है नाइट हॉक। और यहाँ पे इसके कुछ की फीचर्स लिखे गए हैं, जैसे कि सस्पेंडेड की प्रेस, रेनबो बैकलाइट और ये मेटेलिक सीरीज है। और चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कि और भी बॉक्स में क्या क्या है और कैसा है ये कीबोर्ड। तो गाइस, बॉक्स को खोलते ही ये रहा कीबोर्ड। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, कुछ इस तरीके से दिख रहा है कीबोर्ड। और ये पूरा जो है ये मेटल का है कीबोर्ड। और मैं आपको बता दूं कि ये जो कीज है ये मैकेनिक कीबोर्ड नहीं है, ये मेम्ब्रेन कीबोर्ड है। इसको ऐसा फील दिया गया है जिससे इस मैकेनिक कीबोर्ड ये आपको लगेगा यूज करने में। और अगर आप इस पे देखें तो यहाँ पे नाइट हॉक का ब्रांडिंग दिया गया है जो कि काफी शाइनी है और इसमें ये एम्ब्रॉस्ड है इस मेटल पे। और यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे ये मॉडल नंबर लिखा हुआ है NK101। और ऐसे में देखने में काफ़ी कूल है ये और काफ़ी भारी भी है क्योंकि ये मेटल का है। तो और अगर आप इसके पीछे तरफ देखें तो पीछे की तरफ देखें तो यहाँ पे आपको दो फ्लैप्स मिल रहे हैं जो आप इसके हाइट एडजस्ट कर सकते हैं जिसके वाया। और अगर बात करें इसकी केबल की तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छा क्वालिटी का केबल दिया गया है, ये ब्रेडेड केबल्स दिए गए हैं। और अगर आप यहाँ पे देखें तो इस USB में एक प्रोटेक्टर दिया गया है ताकि ये सेफ रहे। तो ये भी एक काफ़ी अच्छा लग रहा है और एक प्रीमियम क्वालिटी का लुक दे रहा है इसको। हम अब इसको कनेक्ट करके आपको दिखाते हैं कि कैसा है इसका लाइटनिंग देखने में। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, ये हो गया है कनेक्ट और देख सकते हैं आप कैसे इसका लाइटनिंग लग रहा है। तो ये जो कलर है इसको आप ये पॉज बटन से इसको चेंज कर सकते हैं। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, बार बार ये चेंज हो रहा है। और अगर आप इसको अगर फंक्शन की और पॉज की एक साथ प्रेस कर दे तो ये अपने से चेंज होता रहेगा, फिर आपको कुछ नहीं करना है। गाइस, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, ये पेज अप बटन है और ये पेज डाउन बटन है। तो अगर आप इसको फंक्शन की के साथ पेज अप बटन अगर क्लिक करेंगे तो इससे ब्राइटनेस आपका बढ़ेगा। और अगर पेज डाउन बटन क्लिक करेंगे तो जैसे देख रहे हैं आप, ब्राइटनेस का कम हो रहा है। तो इसको आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं जैसा आपको अच्छा लगे। और गाइज, अभी तो मतलब लाइट जल रहा है इससे इसीलिए इसको पूरी अच्छी तरीके से आप नहीं देख पा रहे हैं इसका लाइटनिंग जो है। इसलिए मैं एक बार आपको लाइट बंद करके दिखाता हूं कि कैसा इसका जो लाइटनिंग है वो दिख रहा है। तो आप देख सकते हैं गाइज कितना अच्छा लग रहा है ये और काफी अच्छा है ये गेमिंग कीबोर्ड। तो गाइज, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, अभी मैंने इसको लाइट चेंजिंग मोड में लगा दिया है तो ये अपने से लाइट चेंज होता रहेगा और काफी अच्छा लग रहा है अगर आप देखिए इसको तो। और गाइज, जो ये कीबोर्ड है वो टाइप करने में भी काफी अच्छा है। जो इसका की स्पेस है वो काफी कम है जिससे ये काफी आसान हो जाता है इस कीबोर्ड में टाइप करने में। और जो एक बटन जब प्रेस करते हैं तो काफी प्रीमियम फील मिलता है आपको और ये काफी अच्छा एक कीबोर्ड है मेरे ख्याल से तो। और इसकी जो प्राइस है दोस्तों वो काफी कम है, हमें ये मिली आपको ऑनलाइन 1299 में, मतलब 1299 में। और ऐसे जो इसका प्राइस है जो बॉक्स पे लिखा गया है वो 3000 है। तो ये काफी अच्छा है, मतलब 1300 के बजट में। और अगर दोस्तों आपको भी कीबोर्ड अच्छा लगा हो और अगर आप इसे बाय करना चाहते हैं तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, आप भी चाहे तो वहां से जाकर बाय कर सकते हैं। और नीचे मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको ये कीबोर्ड कैसा लगा है। और फिलहाल बस दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें।